हम इंसानों में कुछ बैड हैबिट्स है जिनमें से एक है नकल क्रैकिंग। ये नकल क्रैकिंग का आवाज उंगलियों से कैसे होता है, तो फिर देखिए। हम सभी जानते हैं हमारे उंगलियों के बीच में साइनोवियल फ्लूइड नाम का एक लिक्विड होता है जो दोनों हड्डियों के बीच में घिसाने से रोकता है, और ये लिक्विड में कभी कभी एयर बबल जमा हो जाता है और ये एयर बबल फूटने से ही ऐसे आवाज होते हैं। अगर आप एक बार नकल क्रैकिंग के बाद अगर फिर से नकल क्रैकिंग करें तो ये आवाज नहीं होगा, क्योंकि एयर बबल बनने में कुछ सेकंड का टाइम लगता है। इसलिए अगर आप कुछ देर बाद नकल क्रैकिंग करें तो फिर ये आवाज फिर से होगा। ऐसे ही मजेदार वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फैक्ट्स आईपी, और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक करके जाइए।